बड़ी खबर भोपाल से। कोरोना के खिलाफ संकल्प अभियान का ऐलान किया है सीएम ने। संकल्प अभियान में सीएम शिवराज सिंह ने ऐलान किया है, कल क्राइसिस मैनेजमेंट से बातचीत करूंगा, कहना है सीएम का। और 23 मार्च को कोविड के खिलाफ संकल्प अभियान छेड़ा जाएगा। तो मध्य प्रदेश के सभी शहरों में सुबह 11 बजे बजेगा सायरन। सुबह 11 बजे और शाम 7 बजे सायरन बजेगा। सायरन बजते ही जो जहां है वहीं से मास्क लगाने का संकल्प लेंगे। मास्क लगाने और गाइडलाइन का पालन करने का संकल्प लें। 2 मिनट के लिए नियमों के पालन का संकल्प लिया जाएगा। स्कूलों को लेकर सीएम शिवराज का बयान, ऐसी परिस्थिति में स्कूल नहीं खोला जा सकता। तो मास्क लगाने और गाइडलाइन का पालन करने का लें संकल्प। तेईस मार्च के दिन सवेरे 11 बजे पूरे मध्य प्रदेश में सभी शहरों में, प्रदेश भर में सायरन बजेगा और जो जहां रहेगा 2 मिनट वहीं खड़े रह के वो मास्क लगाने का संकल्प लेगा, सोशल डिस्टेंसिंग बनाने का संकल्प लेगा। और इसी खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए सुधीर दंडोतिया हमारे संवाददाता भोपाल से जुड़ चुके हैं। सुधीर, 3 शहरों में लॉकडाउन हो चुका है मध्य प्रदेश के, सख्ती से पालन भी करा रहे हैं, ऐसे में सीएम का संकल्प कितना कारगर होगा? देखिए, बिल्कुल ज्योति, बात किया तो मध्य प्रदेश में जो बढ़ते हुए आंकड़े वो निश्चित तौर पर सरकार के लिए चिंता का विषय बने हुए हैं और 1300 से ज्यादा पॉजिटिव मरीजों की संख्या पिछले 24 घंटे के दौरान मध्य प्रदेश के अंदर पाई गई है। अकेले राजधानी भोपाल की बात करें तो 300 से ज्यादा पॉजिटिव मरीज है। लिहाजा जिन 3 शहरों में आज टोटल लॉकडाउन लगाया गया है, जबलपुर, भोपाल और इंदौर, इसके अलावा और भी ज्यादा लोगों को सतर्कता बरतने की जरूरत है। लिहाजा प्रदेश सरकार अपनी ओर से कई सारे कदम उठा रही है और खुद मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान अब लोगों को जागरूक करने के लिए निकले हुए हैं। कल हमने देखा था कि भोपाल के व्यस्ततम इलाके न्यू मार्केट में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने खुद अपने हाथों से लोगों को मास्क पहनाया था और लोगों से मास्क पहनने की अपील की थी। सबसे बड़ा बचाव कोरोना का मास्क पहनना है। लिहाजा मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने अब 23 तारीख को एक बार फिर से लोगों को संकल्प दिलाने का ऐलान किया है और मध्य प्रदेश के अंदर सभी गांव शहर जहां भी लोग रहेंगे वहां पर हूटर के माध्यम से, सायरन के माध्यम से ठीक सुबह 11 बजे लोगों को संकल्प दिलाया जाएगा और सायरन बजने के बाद में 2 मिनट लोग जो है मौन रखेंगे और साथ ही साथ ये संकल्प लेंगे कि वो मास्क का उपयोग अनिवार्य रूप से करेंगे। कोरोना की रोकथाम के लिए सरकार और जो प्रशासन है उसका पूरी तरीके से सहयोग किया जाएगा। लगभग यही प्रक्रिया शाम को 7 बजे 23 मार्च को फिर से दोहराई जाएगी और उससे पहले कल सोमवार को यानी कि 22 मार्च को सभी जिलों की क्राइसिस मैनेजमेंट की जो बैठक है उनसे मुख्यमंत्री चर्चा करने वाले और उसके आधार पर आगे चर्चा, परिस्थितियों के आधार पर क्या कुछ निर्णय लिया जाए कोरोना को लेकर, ये मुख्यमंत्री निर्णय लेंगे। साथ ही साथ एक बात और मुख्यमंत्री ने स्पष्ट की है ज्योति के, जो 1 अप्रैल से स्कूल खोलने की तारीख का निर्धारण किया गया था, अब उस पर संशय बना हुआ है। मुख्यमंत्री ने संकेत दिए कि ऐसी परिस्थिति में स्कूल खोलना संभव नहीं है, इसलिए यह माना जा रहा है कि अब 1 अप्रैल के बजाय स्कूल आगे खुले। इस बारे में सरकार विचार करेगी जब स्थितियां सामान्य हो। पर 3 बड़े फैसले आज प्रदेश सरकार की ओर से खुद मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने करने का निर्णय लिया है। खासकर बात करें जागरूकता को लेकर तो 23 मार्च को सुबह 11 बजे और शाम को 7 बजे सायरन के साथ में लोगों को संकल्प दिलाया जाएगा कि मास्क अनिवार्य रूप से पहने। साथ ही साथ क्राइसिस मैनेजमेंट की बैठक जो है वो बुलाई जाएगी और संक्रमण की रोकथाम के लिए अगर सख्ती बरतनी पड़ी तो इस बात की भी संकेत दिया है कि सरकार और सख्ती कर सकती है। हालांकि आर्थिक गतिविधियों को चालू रखा जाएगा। ज्योति, चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया आपका सुधीर तमाम जानकारी के लिए।